ये देख लो जी, ये अभी रात के 9:45 बजे हुए हैं और इनको नींद का कोई टेंशन नहीं है। वो आगे तक घूम रहे हैं। भाई अब तो अंदर चले जाओ, मैं थोड़ा काम में लगा हुआ था और मुझे याद नहीं रहा तो अभी आया हूँ। चलो चलो अंदर। अभी मैंने सोचा चलो मैं चक्कर लगा के आता हूँ अंदर फार्म का। तो देखा तो ये जनाब जी घूम रहे हैं इस टाइम पे भी बाहर। चलो भाई चलो अंदर चलो। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई सारे आ जाओ आ जाओ आ जाओ, शाबाश आ जाओ। ये कुछ तो आराम कर रहे हैं, आराम कर रहे हैं और बाकी थोड़े से बाहर घूम रहे हैं। पानी भी ख़त्म हो गया वो इनका। चलो पानी भी डाल देते बहाने से। फिर वो क्या हुआ भाई? ठीक है, बाहर घूमना इनको बड़ा अच्छा लगता है। अभी भी 10 बजे बाहर घूम रहे हैं। तो चलो फ्रेंड्स, उनको अंदर करते हैं और इनकी लाइट्स ऑफ करते हैं। और इसी बीच वो देखो, अगर मैं दिखा पा रहा हूँ तो नहीं, यहाँ से नहीं दिख रहा, अभी दिखाता हूँ मैं। ये देखो जी, वो अंडा कहाँ पे दिया है इन्होंने। ये लो जी, काफ़ी अच्छे साइज़ का अंडा दिया है। तो ये भी सारे के सारे जो है रेस्ट कर रहे हैं, आराम कर रहे हैं। तो चलो इनको आराम करने देते हैं, हम भी रेस्ट करते हैं उन छोटे चिक्स को अंदर करके। तो स्टे कनेक्टेड फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच।